تبرکن سورۃ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ صلوات سارے حضرات پر صلوات پڑھنا بہت بڑا ثواب ہے آل محمد دی ذات تے کرس سمجھ کے نہیں فرض سمجھ کے بابا دے بران صلوات اپنے اپنے مرحومین دی بخشش دے واسطے زبانہ معطر فرماؤ صلوات باجماعت سارے حضرات پر پڑھو نعرہ تکبیر رب علی دا نام کائنات تو افضل ہے سارے مل کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری ہر حلالی بولے حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دے دشمن تے لعنت دوہاں جہاناں دی سین دے دشمن تے لعنت دوہاں جہاناں دی سین دے قاتل تے لعنت زبانہ معطر فرماؤ صلوات با جماعت سارے حضرات مل کے پڑھو اے دعا دا حکم چودھری صابر حسین مند چودھری رحمت علی مند وہ دیگر مرحومین طالب دعا چودھری انصر من صاحب چودھری مسلم عباس صاحب چودھری توسل مہدی صاحب اس خاندان دے جتنے لوگ دنیا تو پردہ کر گئے مالک انہوں نے درجات بلند فرمائے مالک عزاداری مظلوم کربلا نو اس گھر دی نسلاں چ منتقل فرمائے تساں جڑے لوگ کریم کربلا دے پاک ذکر نو عبادت سمجھ کے سنن آئے ہو نماز سمجھ کے پڑھن آئے ہو وسیلہ سمجھ کے منگن آئے ہو بلکہ ان کیوں نہ آکھاں کائنات عالم دا آخری وسیلہ سمجھ کے منگن آئے ہو سردار اجازت ہے میرا مالک میرا خالق میرا رازق میرا پالک میری دعا ہے تھوڑی جھولیاں بھر کے ٹوٹ کائنات دا کوئی دکھ نہ ویکھو سوائے غم حسین علیہ السلام دے مالک کس غم دا صدقہ تواڈے اور ساڈے گھراں نوں آباد تے شاد رکھے پوری کائنات عالم وچ جتھاں جتھاں آل محمد دے نوکر ہیں میرا مالک انہاں دی قدم قدم خیر فرمائے وقت بہت مختصر بھی نہیں تے مختصر ہے بھی میرا دل ہے کہ میں جناب دے سامنے جڑا وقت عطا ہویا ہے اے جناب دی جھولی چ نوکری انج ارسال کراں جویں حلالی نوکر نوکری دیندے اگر وصول کرن دے ارادے چ ہوسو تے ارادہ لے کے اے آیا جو مجلس انج پڑھساں جویں نماز شب پڑھدی میرا خدا جسے اوج کمال دیتا ہے اج دی نماز دی ابتدا کسے شیعہ ذاکر دی نہیں کسے شیعہ عالم دین دی زبان دے لفظ نہیں اہل سنت وال جماعت دے بہت بڑے پیر پیر نصیر الدین نصیر گورلا شریف والے ساڈا عقیدہ دے کہ ساڈے نزدیک کوئی بندہ شیعہ شیعہ نہیں سنی سنی نہیں جڑا بندہ اس بارگاہ دے دروازے تو اندر آ جاندا ہے وہ بادشاہ دا نوکر گنیا جاندا ہے اور ممبر تے کھڑا ہو کے تھوڑی ترجمانی کر کے گزارش کر کے آدھا کہ جڑا بندہ بتول دے پتراں دا نوکر ہے وہ کسے فرقے نال تعلق رکھدا ہے اسی اس دی نالین دے نوکر ہاں انہوں نے بہت بڑا تعارف کرایا پاک محمد مصطفیٰ دی پاک دھی دا اور سرکار حسین علیہ السلام بادشاہ دی شان وچ بہت بڑی سطر لکھی وہ فرماندے میرا خدا جسے اوج کمال دیتا ہے انتہائی توجہ میرا خدا
जिसे औजे कमाल देता है अता क्या करता है, वो फरमाते हैं उसे बतूल की चौखट पे डाल देता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। थोड़ी जिंदगी तरह मालिक तुम सलामत रखे। मेरा खुदा जिसे औजे कमाल देता है उसे बतूल की चौखट पे डाल देता है, और फरमाते हैं परख ना हो जो किसी को तो या हुसैन कहो क्यों, यही है नाम जो शजरे खंगाल देता है। मालिक इमाम हुसैन बादशाह तुम वस्ते रखो। करीम करबला थोड़ा कोई दुख ना देव, बड़ा सोहना इब्तदा की, बड़ा सोहना बोले, बोलना जिंदा रहन दी दलील। बंदे बिल्कुल मैं मुतमिन खलोता, मजमा आहिस्ता आहिस्ता आ भी रहा है, और जेडे बंदे बैठे हो अलहमदुल्ला सुनने वाले बैठे हो, नस्ल दर नस्ल शिया बैठे हो, तो मैं शिया कौम का खतीब हाँ। मैं उस कौम का खतीब नहीं, सारी रात पढ़ता रहा तो फजर की नमाज के बाद आखो सुबहान अल्लाह। इन्हें गल साडा यकीन है कि असि नकद इमाम के नौकर हाँ। साडा मुर्शद हो जिस मैदान चो नसना तो दूर, मिंबर की किस्म सारी जिंदगी मैदान चो नसन दिता भी किसी नहीं। इन्हें गल रजवान साहब पाक इमाम हुसैन बादशाह वस्ते रखे। अली का नाम है रूहो बदन का उजला पन, अली का नाम है रूहो बदन का उजला पन, तेरी समझ में समाए भला ये राज कहां। अली का नाम है रूहो बदन का उजला पन, तेरी समझ में समाए भला ये राज कहां, और तुझे अली से मोहब्बत नहीं ना कर सजदे, तेरा बदन ही नजस है तेरी नमाज कहां। हर हलाली हाथ बुला करके बोले हैदरी। पाक शबीर बादशाह तुम मुस्तफा रखो, इमाम हुसैन बादशाह तुम किसी का मोहताज न करन। एक मिल के सलावत पढ़ो, मैं नौकरी की इब्तिदा करूं। सलवार दिल्ली भी पढ़ दियो, मजलिस की इब्तिदा है, बात सोहनी पढ़ो, मेरा दिल करे मैं सोहनी नौकरी देवां। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله सलवात पढ़ो मोहम्मद की जात हमदो लिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया रखे। हर एक तूफान का ये पल में ही रुख मोड़ देता है, मुनाफिक के इरादों की ये गर्दन तोड़ देता है, और अली के नाम का नारा लगाने से न झिझका कर ये नारा बख्त का टूटा सितारा जोड़ देता है। जाकर का काम होता है मजमे नाल मैं हो के माहौल पैदा करना, मजमा आया होंगे घरों बोलने वास्ते। एक जरूरी नहीं कि मैं बार बार आखा वेखो मेरे पास तवज्जो मेरे पास बोलो उची, अगर बतूल के पुत्र का तरस होया तो तुसा बोलना उतना जितना तुहाडा बोलना मेरी मखदूमा नूं पसंद है। मेरे उस्ताद मोहतरम मलक गुलाम जाफर तैयार साहब फरमाते हैं कि इत्थे आके
बोलता वो है जिसका बोलन बादशाह अली नूं चंगा लगता है। तो एक जुमला होर फरमाते ने पढ़ते हैं कि जिस बंदे मजलिस हुसैन च आके बोलना नहीं ना वह फरमाते मेरा अकीदा आता है उस बोलना कबर च कोई नहीं। थोड़ी जिंदगी मालिक इमाम हुसैन बादशाह तुम वास्ते रख मैं भी इो तो आई ताई दी पे करदा शायद थोड़े समझने से फर्क है। अगर बोलने के इरादे चो वो लोग अपने पीरों की तारीफ कर दे शाह जी मेरे मुर्शिद इतने रकबे इतने बैंक बैलेंस इतनी गड्डियां इतने नौकर कोई आता मेरा वो पीर जिस कद बजाई कोई आता मेरा वो पीर जिस सप की सोटी बनाई लोगों नू पीर सलामत सानू मौला अमीर सलामत मिंबर दी कसम जेडे अपने पीरों की तारीफ करते हैं बेशक उन्होंने हक है जिसने सदके खाइए उसके गुण गाइए मगर चूंकि साडा रेज साडा और थोड़ा रेज तो आंदा है नजफ अशरफ चो सरकारे अबू तालिब बादशाह की मोहर दबा जेड़ा बंदा अपना जाती रेज खांदा है वह मजलिस हुसैन बेशक न बोले खुली छुट्टी मगर जिंदा रेज नजफ चो बादशाह की नारायण का सदका आंदा है उसते वाजिब नहीं औजब है मजलिस बह के अता करदा रेज का हलाल जरूर करे अपने पीर की तारीफ करदा अली इमान अली ते नात कुरान अली ए आला अफजल अकमल कामल शेरे यजदान हर हर अली बोले शेरे यजदान शेरे यजदान शेरे यजदान ते जदे नाम ता कब दे वो कब दे वो दिल मरदा दे ते ओ शाह मरदान अली बतूल का बचना तुम वस्ते रखे बड़ी सोहनी इब्तदा की मजसा एक दो पढ़ के आया तो फितरत थक जाना मगर थोड़े सुनने का अंदाज मैं जानता एक बंदा गल करता हो तो सुनने वाला बंदा मूँह कद वाले पास कर ले तो गल करने वाले बंदे गल बोल जाती कि जो मेरे पास गौर ही नहीं पा करता मैं कि गल करना तो गल करने वाला बंदा गल करे तो सुनने वाला आखे सुभान अल्लाह तेरी जिंदगी तेरी हयाती ओ मुतमिन हो जाता जो मेरे पास इसकी दलील है तवज्जो है अगर तो दिल भी गल भुल जाए तो फिर थोड़ी मर्जी की गल तो जो दिल भी नौकरी सोहनी पेश करा तो फिर थोड़े जे बोलते रस हो तो तुम बोल सो तो मैं नौकरी इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मालकां दे सदके पूरी देसा तो सोहनी देसा इरादा है जनाब वक्त शरीर की इजाजत नहीं देता मेरा दिल है कि सरकार हुसैन बादशाह की शान का एक कसीदा सुना के उस दे बाद बड़ी जल्दी दे नाल दो चार पाँच दस कसीदे होर सुना के ठीक है ना जनाब पाक शबीर बादशाह तुहानू वस्ते रखन कोई बहुत ज़्यादा शौक भी नहीं मैं सवा लाख नबियों की तस्कीन हूँ दस मुहर्रम का दिन
बतूल के बचड़े ने 9 लाख फौज को अपना तारफ कराया। मैंने हुक्म मिलया कि कोशिश करो कि सरकार हुसैन बादशाह की मुकम्मल मजलिस बने, तो मेरी कोशिश है कि मैं बादशाह की, क्योंकि जिक्र ही इतना वसी है, ये साड़ी तो जरूरत नहीं असी जिक्र कर सकी, तो मेरा दिल है कि मैं चंद लफ्जा गुलदस्ते की शक्ल परो के जनाब की जोली चरसाल करा। कायनात के बादशाह 9 लाख फौज के पास मुखातब होकर फरमाते हैं, मैं 25 लाख नबियों की तस्कीन हूँ, मैं 25 लाख नबियों की तस्कीन हूँ, मेरे हाथों में इस्लाम की लाज है। थोड़ी जिंदगी तवज्जो मेरे पास, मैं 25 लाख नबियों की तस्कीन हूँ, मेरे हाथों में इस्लाम की लाज है। शब्बीर फरमाते हैं, मेरा दादा इमामत का सरताज था, हर नबी मेरे नाना का मोहताज है। हर नबी मेरे दादा नाना का मोहताज था, हर नबी मेरे दादा का मोहताज था, हर नबी मेरे नाना का मोहताज है। कायनात का कंट्रोलर हुसैन फरमाते हैं, रब से मिलना तो नाना की मेराज थी, रब से मिलना तो नाना की मेराज थी, मुझसे मिलना खुदावंद की मेराज है। थोड़ी जिंदगी अगली सत्र में हाथ जोड़ के प्यादा तवज्जो कर सो तो लुत्फासी, रब से मिलना तो नाना की मेराज थी, मुझसे मिलना खुदावंद की मेराज है। शब्बीर फरमाते हैं, याद रखो, राज के राज पे राज बाबा का था, बाप के राज पर भी मेरा राज है। मैं रिजाए खुदा का तलबगार हूँ, जो थी आदम के माथे पे तनवीर हूँ, और जिसका झूला फरिश्तों को बख्शे शफा, मुझको पहचान लो मैं वो शब्बीर हूँ। कायनात के बादशाह दा नज़ूल, त्रै शबान दा कसीदा पे पढ़ना। हवा मोत्र हुई, फजा मोत्र हुई, फरिश्ते इकट्ठे होकर जिब्राइल के करीब आए, जिब्राइल क्या क्यामत नहीं, जिब्राइल अदा क्यामत नहीं, अलबत् क्यामत दे सरदार दा दुनिया ते नज़ूल पे आंदा है। उन्हें आखा कि सरदार का जी गल जिब्राइल ने की है, जेडे सरदार का नजूल है, ये बादशाह कि इसका रकबा किन्ना है, इसके इख्तियार किन्ने, इसकी मलकीयत क्या है, जी गल जिब्राइल ने की मैं दसा जना। एक सलवात पढ़ो, मैं किसी का शुरू कर, हुसैन इब्ने ज़हरा, हुसैन इब्ने ज़हरा उतर आए हैं नमाज़े विला के लिए। थोड़ी जिंदगी मालिक थोड़ा सलामत रखा, हर हलाली बोले। जिब्राइल फरिश्तियां दे पासे वेख्या, हुसैन इब्ने ज़हरा उतर आए हैं नमाज़े विला के लिए, इसी से मुकम्मल हुए पंजतन हदीसे किसा के लिए। मगर आज याद रखे, इस 9 लाख फौज ते कंट्रोल साडा है, इस बांधे दरिया ते कब्जा साडा है। बादशाह फरमाते हैं, बस अपने इख्तियार दसे नहीं, मैं दसैन। शब्बीर फरमाते हैं, मैं दसा मैं कौन हूं, हुसैन इब्ने ज़हरा उतर आए हैं नमाज विला के लिए, इसी से मुकम्मल हुए पंज तन हदीस किसा के लिए। इंतहाई तवज्जो नाल, हुसैन बतूल द करीम इब्ने करीम बचड़ा इस कमीने दी अखी चक पा के फरमाते हैं, मैं दसा मैं कौन हूं। शब्बीर फरमाते हैं, मेरे गिर्द असहाब सब घूमते सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
शब्बीर फरमाते हैं याद रखे मेरे दर पे जिब्रील रुकता रहा हमारे हया के लिए। इमाम हुसैन बादशाह तुम वास्ते रख मुतमर कीता ने सोना सुने कायनात बादशाह तुम कोई दुख ना देवे। मैं पहला शेर पढ़िया जनाब ज़हना नूं अपने करीब लैके आवण देवां। मिंबर दी कसम शायर दी कोशिश काविश हुंदी है कि बादशाह दी शान वड्डी तों वड्डी पेश कीती जाए। ज़ाकर दी कोशिश हुंदी क्योंकि तुहाडा साडा इक अकीदा है। जिहड़े बादशाहां दा जिक्र मैं करन आया उसे बादशाहां दे घर दा जिक्र तुसीं सुणना बैठे तुहाडे साडे तलक च कोई रुकावट नहीं। मैनूं मिंबर दी कसम इत्थे जमीन ते आ के शनासाई पहली हो सकदी है मगर आलमे अरवाह च जिन्हां बादशाह दी हुक्म ते लबैक आख्या उन्हां नूं शिया दे साडा तुहाडा घर इक साडा तुहाडा पीर इक कमीना वेख्या दे सरदार कमीना वेख्या दे मजीद इख्तियारात सुना कहना दे बादशाह हुसैन कमीने दी अखी चक पा के फरमांदे ये रोजी की गंगा जमी पर ना बहती ये रोजी पर न बहती मैं गाजी से कहता तो दुनिया न रहती। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह हर हर अली बोले हैदरी मलिक मोहम्मद अली मालिक जिंदगी दराज फरमाए थोड़ी अजमत तो सलाम तुसा सुनने की इंतहा की इंतहा तो बता मेरा मिंबर दी कसम मेरा आवाज मेरी मर्जी की सट नहीं पखांदा ते मेरा दिल से मैं जायज तरतीब नाल थोड़े नाल लैके टुरां ते तरस करना बतूल दे पुत्रां दा शेवा है। रिज़्क इज्जत जिंदगी मौत वक्त ये सब कुछ मोहम्मद दी धी दी पाक नालायन दे थले तुसा सोनी तवज्जो कीती तुसा हक अदा कीता है हुसैन इब्ने ज़हरा उतर आए हैं नमाज़े विला के लिए नमाज़े विला के लिए नमाज़े विला के लिए काफियत पूरी तवज्जो नाल हुसैन कायनात दा बादशाह हुसैन हर आज़ादार दा मालिक हुसैन हर गैरतमंद दा पालक हुसैन हर गयूर दा खालिक हुसैन इन क्यों ना आखा पूरी कायनात नूं अपनी हथेली ते वेखण वाला हुसैन कमीने दी अखी चक पा के फरमाते मैं बहुत बड़ा दावा करके आता शब्बीर फरमाते हैं ये रोजी की गंगा जमी पर न बहती मैं गाजी से कहता तो दुनिया न रहती। शब्बीर फरमाते याद रखें मैं सारे जमाने को हूँ पालता मजलस अज़ा के लिए। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह सियालकोट वाले आओ मेंबर मोहम्मद की कसम तुसा सुनन दी इंतहा कीती मालिक आज़ादार ही नूं थोड़ी नस्लों च मुंतकिल फरमाए मालिक थानू इस बोलन का अजर अता फरमाए मासूम फरमेंद्र मैं नहीं आता मासूम फरमेंद्र जी जबाना जिक्र आले मुहम्मद च बोल दियां उन्हां जुबाना दे कबर च असां 14 जामन तुसा सुनन दी इंतहा कीती मैं शेर ओ पे पढ़दा जे शेर ते मोहर मुहम्मद दे पुत्रां दे जिहड़ा बंदा हुण तक नहीं बोलिया मैनू ज़ाकिरी ते नाज़ नहीं मैनू हुसैन बादशाह दे तरस ते नाज़ नहीं चाचा लमदार हुसैन जी मिंबर दी कसम जिहड़ा बंदा हुण तक नहीं बोलिया मैं हुसैन दा फज़ाइल पे पढ़दा अपनी जुबान ते कंट्रोल रख जुबान बेसाख्ता अली अली न करे ते जुबान अता करन वाला हुसैन है ही नहीं।
मिंबर दी कसम तवज्जो दे हुसैन मेरे पासे कमीना वेख के दे हुसैन मजीद इख्तियारात दस मजीद फजाइल सुना कितनी फजीलत दवारस है कायनात दा बादशाह हुसैन कायनात दा बादशाह हुसैन कमीने दी अखी तक पाक फरमाइंदे मैं बतूल दा करीम बचड़ा बहुत बड़ा दावा करे ना शब्बीर फरमाइंदे याद रखे अगर मेरी निस्बत जली से ना हो अगर मेरी निस्बत जली से न होती तो जहरा की शादी अली से सुभानअल्लाह जिंदगी दराज मालिक इमाम हुसैन बादशाह तुम वस्ते रखी थोड़ी अजमत सलाम मालिक इमाम हुसैन बादशाह तुम वस्ते रखन हुसैन इब्ने ज़हरा उतर आए हैं मेनु पाक अलमे अब्बास की कसम मैं जिंदगी की पहली बार कसीदा में पढ़ा ये मैं पहले दसदा तो तुसा इतनी तवज्जो कोई नहीं करनी हुण तुसी सोने बोल पे हो हुसैन इब्ने ज़हरा उतर आए हैं नमाज विला के लिए नमाज विला के लिए कायनात दा बादशाह हुसैन कमीने दी अखी तक पाक फरमाइंदे मैं बतूल दा बचड़ा ऐलान करके आदा अगर मेरी निस्बत जली से न होती तो ज़हरा की शादी अली से न होती शब्बीर फरमाइंदे याद रखे मैं हूं नूरी पर्दे से भेजा गया हिजाबे खुदा के लिए सीधा हो पढ़ी जनाब मेरे बाद मेरे बुजुर्ग पढ़ना है उन्होंने बाद मेरे भाई पढ़ना है अगर सुन दे इरादे हो तो परेशान नहीं होना ठीक है ठीक है मैं नौकरी इंशाल्लाह तुसी बोल पे हो सोने बोले हो तुसी आजादार हो ते असी जाकर हाँ ये हकीकत है इमाम हुसैन बादशाह तुहानू वस्ते रख करीम करबला तुहानू लोड़ दी थोड़ ना देवे मौला दे आजादार हुबदार नौकर ता कियामत दा बादशाह रहे वक्त होंदा तो मैं तशरीह करके कसीदा पढ़दा मेरे दिल में डायरेक्ट जनाब नू कसीदा बिस्मिल्लाह मेरे उस्ताद मोहतरम मेरे बुजुर्ग मेरे माँ प्यो मालिक किबला साहब ने जिंदगी दराज फरमाए उन्होंने आने मेरी जरूरत नहीं मैं हूँ कुछ पढ़ा मगर अमर हो तो मैं थोड़ा जहा पढ़ना पाक शब्बीर बादशाह तुम वस्ते रख एक फिर भी शुरुआत पढ़ो मैं कसीदा शुरू कर ओ दिले बतूल के अंदर हुसैन रहता है थोड़ी जिंदगी दराज मालिक इमाम हुसैन बादशाह तुमने वस्ते रख गल मैं थोड़ी कर दी है कि हुसैन अपने इख्तियारात सुना हुण मैं दसना चाहना जो बतूल दे करीम पुत्र दे क्या इख्तियारात है इंतहाई तवज्जो नाल हुसैन दिले बतूल के अंदर हुसैन रहता है दिले बतूल के अंदर वल्दियत दिखाने तो ना मालूम मुल्ला लाउड स्पीकर खोल के आ जाए क्या है किरदार हुसैन क्या है मयार हुसैन क्या है इख्तियार हुसैन आ मैं दसा क्या है किरदार बड़े थाले मैं थोड़े मैार में जानता इंतहाई तवज्जो
हाथ बुलंद करके बोलो पाक शबीर बादशाह तेरी जिंदगी दराज फरमाए अपने माँ प्यो नसीब हो जो बच्चे नारा मार दें तो मौलवी परेशान हो जाता कि पहली नस्ल संभाली नहीं गई ये नवी नस्ल पैदा हो गई इमाम हुसैन बादशाह इन्हों बचना रखे ये शहजादा अली असगर बादशाह के सिपाही है जहां खुदा है वहीं पर हुसैन रहता है जहां खुदा है वहीं पर हुसैन रहता है मिंबर दी कसम तुसीं वेखदे पियो तशरीह दा वक्त नहीं वरना मैं तवील गल करके शेर सुनावा मिंबर दी कसम वक्त इजाजत नहीं देंदा मैं डायरेक्ट शेर जनाब दी झोली च साल पे करदा दिले बतूल के अंदर हुसैन रहता है जहां खुदा है वहीं पर हुसैन रहता है क्या है किरदार हुसैन क्या म्यार हुसैन तवज्जो रसूल अर्श पे जाते है दिल से मिलने को ओ रसूल अर्श पे जाते है दिल से मिलने को ओ रसूल अर्श पे जाते मिलने को उसे मालिक इमाम हुसैन बादशाह तुम वजदा रखन सुल्तान उलंबिया सजदे सर रखिया एक जाकर पढ़िया सहाबिया को रस्ता मंग के हुसैन नाने दी पुछते आए मैं क्या खबरदार मेरा अकीदा दा जिहड़ा सहाबिया तो रस्ता मंगे वह हुसैन नहीं होंगे उस आख्या फिर तुहाड़ा अकीदा क्या दा है बड़ा थाले इंतहाई तो बता उस आख्या तुहाड़ा अकीदा क्या दा है मैं क्या मेरा अकीदा दा है सहाबिया की पुश्त कदम रख दे रख दे रख दे नाने की पुश्त आए न आ मैं दसा जेड़े जेड़े सहाबी की पुश्त हुसैन कदम रखता गया कोई अबू ज़र बन गया कोई मिकदाद बन गया कोई कमर बन गया उन्हें आख्या धी दे पुत्र पुश्त आया न सजदे नूं तूल कीता ने नमाज मुकम्मल नहीं धी दा बचड़ा लहाओ धी दा पुत्र लहाओ धी दा पुत्र लहाओ कहना ते बादशाह उस बंदे दे पासे वेख के फरमांदे ने मेरी नमाज अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान कायनात के बादशाह दी नौकरी पेश करते हैं सियालकोट बार्डर तो लैके कराची शाह खुरासान तक करीम इब्ने करीम ने दर्स किया नौकरियां पेश कीतियां मिंबर दी कसम बड़ा थाले आखिरी शेर किसी दर मैं थोड़ी नजर पर कर रहा पूरे पाकिस्तान वेख्या जिथे बारगाह बनी है उत्थे नाल मस्जिद बनी है और दो सत्रह मेरे किबला साहब पढ़ते रहने मेरी याद आ गई कि मजलिस पे जाइए मगर इतना रखे ख्याल मस्जिद करे ना आपका शिकवा हुसैन से पूरे पाकिस्तान वेख्या है जिथे मस्जिद बनी नाल बारगाह बने इंजे गल हर बंदे दी हर आजादार की कोशिश होंगी बारगाह बने नाल मस्जिद जरूर बने इसे गल ज़हन च रखना है हुसैन जिले बतूल के अंदर हुसैन रहता है जहां खुदा है मक्की वहां जहां खुदा है वहीं पर हुसैन रहता है इसे गल ज़हन च रखना है मस्जिद और बारगाह का तकाबल किवें पे करदा है हुसैन तवज्जो है मस्जिद
मकतूल दे सर ते कातल ने बस बस नौकरी हो गई। एक या दो वैन मेरे भाई का हुक्म है शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुकम्मल शहादत नहीं वक्त इजाजत नहीं देता। एक या दो वैन मैं सुना के अपने किबला साहब मेंबर पेश करा। अकबर दे लाहन दे बाद कासम दे टुकड़े चुन दे बाद बल्कि क्यों ना कहा हसन दे यतीम दे तकसीम होमन दे बाद मेरे इमाम टुरदे भैन दे दरवाजे ते आए बतूल दे बचड़े आए ततहीर बुलंद कीती मेरी सैन दे कन्ना ते आवाज आई ना सैयदादी रो के आदि मफिजा वसदे वेले च मदीने मेरे दरवाजे ते कोई गरीब आवया ना ते इया आया है ततहीर बुलंद करदा है मैं कायनात दे बादशाह अली दी धीआं मैं हर गरीब हर मंगण नु बेबहा अता कर दिया है अम्मा अज दस मुहर्रम है ते त्रीजा दिन ने मेरे को पानी कोई नहीं तेरी दियां दे पर के सलामत अम्मा अज मैं डाढ़ी गरीब हाँ अम्मा वंज दरवाजे ते वेख अज दस मुहर्रम नु करबला च मंगण वाला कौन है जदा अली दी धी ने आख्या ना कि अज वंज वेख अम्मा दरवाजे ते मंगण वाला कौन है फिजा उबाले कदम चाके दरवाजे ते आई फिजा दीद पे ना हुसैन ते मुंह ते मातम कीता है बांधी बांधी जमीन ते बह के सैयदादी दे पासे वेख के रो के आदी बीबी मंगण वाला नहीं कायनात नु देवण वाला हुसैन नहीं सैयदादी रो के आदी मेरे भिरा नु अंदरों छड हुसैन बैण दा हुक्म मेरे खैमे चा शब्बीर ने अपने बदन दा इंजे मुशाहिदा करन दे बाद रो के आदे नमा फिजा मेरे जिस्म ते नेज़ियां दे जख्म मेरे जिस्म ते तीरां दे जख्म मेरे जिस्म ते तलवारां दे जख्म जेड़े रोमण आए मैं कि जुमला अरसाल पे करदा शब्बीर फरमाइंदे ने ए ज़ाहरी जख्म हन मेरे जिगर च मेरे अकबर दा जख्म तेरियां धीयां दे पर्दे मेरे जिगर च मेरे अब्बास दे बाजुआं दा जख्म मेरे जिगर च ज़ैनब दे चादर दे जख्म मेरी हालत वेख के कोई यतीम मर ना जावे जदा अली दी धी ने जुमले सुनन ना बीबी रो के आदी हुसैन नु वंज आख इस यतीमा दे पूर दी मैं जामना अंदरों लंघया मेरे इमाम भैन दे खैमे चैन अली दी आदी एक लादा बवे नहीं मेरी सैन ने चादर जमीन ते बिछाई बीबी आदी हुण बो इमाम भैन दी चादर ते बह गए शब्बीर रो के आदन इस चादर ते बहावण दा को मकसद आई अली दीदी बिरा दे गल च बह पा के रो के आदी इस दा मकसद ए है तू थोड़ी देर तई बन के मिलना है मां ते पियो नु हुसैन मता उठे जाके मां ते पियो नु आखे जो करबला दे मैदान च मेरे अकबर नु परचाया कह नहीं सैयदादी बिरा दे गल च बह पाईया सैयदादी रो के आदी हुसैन तेरे अकबर दे वड्डे अरमान सैयदादी आदी हुसैन तेरे कासम दे अरमान तेरे गाजी दे अरमान रोवण आले मेरे इमाम ने भेंट दे पासे डिठा है सैयदा दे भेंट जोड़ी पुत्रा दी दे के अंबिया दी सफ च मेरिया नजरां नु बुलंद कीता ई मैं तेरा ममनून आजादारो अजा भेंट ते मेरा मिलदे पियां जो कायनात दा सब तो वड्डा कमीना ए हकल मार के दा हुसैन पुत्र भिरा मरा के भैणा दे खैमे च वज बैठे अजादारों मैनु जिक्र दी कसम ए जुमला नहीं हाफिज मुहम्मद अली पढ़दे आण ए तीर आई जेड़ा ज़ैनब दे जिगर च लगा अली दी धीरो क्या दी वंज इन्हां तेनु कमजोर समझे हुसैन इन्हां तेनु गरीब समझे अज भेण दा हुक्म ही मां दे खीर ते पियो दे खून दी लज वेखा मेरे इमाम घोड़े दी ज़ीन ते आए ने जदा घोड़े दे करीब आए ना तो सजो खबे वे के रो के अदर मेरा अकबर किन गया मेरा कासम किन गया मेरा गाजी किन टुर गयो मैं डाडा गरीब अलादारो मेरे इमाम घोड़े दी ज़ीन ते बैठ के आए ने चाचा अलमदार हुसैन जी मालिक थोड़ी जिंदगी दराज फरमावे मेरे मेंबर दी कसम सोनी जंग पे लड़दे बतूल दा बचड़ा 2 मिनट दा मैं जुमला पढ़ना है
जंग लड़दे लड़दे मेरे इमाम के कन्ना ते अल्लाह हो अकबर की आवाज आई है। बतूल दे पुत्र ने तलवार नयाम च पाई, रो क्या दिन हुसैन तेरी तखलीक का मकसद है नहीं। शब्बीर घोड़े दे दीन तो लथे हैं, मेरे इमाम ने सजदे सर रखिया है। जो कायनात का सब तो बड़ा बेगैरत है, इस कुत्ते दे बच्चे ने बोसा गाए मोहम्मद की पहली बेअदबी की है। अज़ादारों में जे पढ़ राना मेनू जिक्र दी कसम, दरबा चलावण दा इरादा कीता है, दरबा चल दिया आईयां नबी टुरदे रहन। इज क्यों ना आखा पहली दरब चलीए आदम टिब्बा छोड़े, दूजी दरब चलीए नू टिब्बा छोड़े, सतवीं दरब चलीए मोहम्मद वे कैद या अली तू जान ते बछड़ा जानी। अज़ादारों मेनू मिंबर दी कसम, जड़ा यारवीं दरब लगीए सैयद हकर मार के आदन बतूल तू जान ते हुसैन जानी। रोमन आलिया मन मिंबर मोहम्मद दी कसम, इंजे पड़दा राना कमीना दरबा चले दाए, जिवे कमीने दे हाथ मेरे इमाम दे सर चैन, मेरे इमाम दी चौं साला दी धीए निके निके हाथ जोड़ के आ दिए ढूंढण की कोशिश करते ने, मेरा चाचा कि मेरा मामा कि मेरा बड़ा बिरा कि